हेलो फ्रेंड्स, मैं चंद्रशेखर आप लोगों के बीच एक फिर से नए नए वीडियो में। तो ज्योग्राफी सीरीज़ का एक नया एपिसोड जिसमें हम बात करेंगे लैंडफॉर्म्स मेड बाय रनिंग वाटर्स। ये बहते पानी के द्वारा, यानी कि जो बारिश का जो पानी है, बहता पानी है, उसके द्वारा जो लैंडफॉर्म्स का डेवलपमेंट होता है उस पर आज डिस्कस करेंगे। तो चलिए बात करते हैं। तो जैसे कि हम लोग जानते हैं कि बारिश काफ़ी तेज़ी से जब पानी बारिश की बूंदों के रूप में ज़मीन पर गिरता हो तो वो धीरे धीरे छोटी छोटी सरिताओं का रूप लेती है। और वो फिर एक छोटी छोटी सरिताएं, फिर वो बड़ी बड़ी धारा में मिलती है, बड़े झरने में मिलती है, और फिर वो झरने सब छोटे छोटे नालों का एक अलग अलग से नालों का रूप लेता है, और फिर कई नाले आपस में मिलकर एक नदी बनाती है। तो चलिए आज इसी इसी की बात करते हैं, डेवलपमेंट ऑफ रिवर सिस्टम। तो आप देख सकते हैं, जब बारिश जब जैसे हम लोग बात कर चुके हैं, बारिश जब गिरती है तो एक एक नदी जब छोटी छोटी, जब जैसे हम लोग अभी बात कर चुके हैं, धाराएं, छोटी छोटी सरिताएं, फिर वो धाराएं फिर वो नालों का रूप लेती है, और फिर नाले सारे मिलकर एक बड़ी नदी का निर्माण करते हैं। तो एक एरिया, वो क्षेत्र जिसका कि एक वो क्षेत्र जिसकी सारा पानी, जिस ओर से बहने वाला बारिश का जो सारा पानी है किसी एक नदी में, एक विशेष नदी में जाता हो, तो उस क्षेत्र को उसका एक कहते हैं, उसको उसका एक संवरण क्षेत्र या कैचमेंट एरिया कहते हैं। और ऐसी ऐसी रेखा, ऐसी लाइन जो कि उससे दूसरों से बाकी नदी से, बाकी वाटर शेड से, यानी कैचमेंट एरिया से अलग करती है, उसे डिवाइड और वाटर शेड कहते हैं, या ऐसे हिंदी में जैसे जल विभाजक कहते हैं। चलिए इसको हम नेक्स्ट आगे हम देखते हैं। तो चलिए हम अब तो चलिए हम अब वाटर शेड को समझते हैं। वाटर शेड अब देखते हैं, ये एक लैंडस्केप है। तो ये एक लैंडस्केप है, जो बारिश का जो पानी यहाँ पर गिरे, बारिश की जो बूंदें ऊपर से यहाँ आके गिरेंगी इस ओर, तो जाहिर सी बात है कि ये अपने एक ढाल की ओर बहेगा। तो यहाँ से यदि एक मान लेते हैं, ये जो एक हमारा ये एक लाइन देखते हैं, ऐसा एक यहाँ पर एक ऐसा एक लाइन होगा जहाँ से ये जो सारा पानी होगा, इस क्षेत्र का जो इस क्षेत्र का जो पानी होगा, ये सब बहकर इस ओर बहेंगी। तो ये एक इस क्षेत्र बहेंगी, और इधर का जो पानी है वो इधर इधर बहना चालू कर देगा इस ओर। तो वाटर शेड, यानी कि ये जो लाइन है, जहाँ से कि पानी दो अलग अलग दिशाओं में बहेगी, यानी कि बारिश का जो पानी है, क्या ये जो लाइन है, इसको हम लोग जल विभाजक रेखा या वाटर शेड बोलते हैं, जल विभाजक या वाटर शेड डिवाइड बोलते हैं। तो ये यहाँ का पर जो बारिश का पानी गिरेगा इस ओर, ये इस ओर आएगा, और यहाँ से जो देख सकते हैं, इस लाल लाइन के, रेड लाइन के इस ओर जाएगा। फिर वही सेम कंडीशन यहाँ होगा। तो इस प्रकार हम देख सकते हैं कि ये एक हमारे लिए एक वाटर शेड है, और इस तरह का वाटर शेड होता है। तो चलिए बात करते हैं फिर नेक्स्ट। तो अब हम देख सकते हैं यहाँ पर जो ये XYZ जो ये एक क्षेत्र है, ये एक मान लीजिए, इसको एक नदी मान लेते हैं। तो ये इस नदी का जो कैचमेंट एरिया है, यहाँ से ये हमारा ए, और ये हमारा जो ये ए और बी जो एरिया है, हमारा जो कैच लाइन है, इसके बीच का जो ये पूरा क्षेत्र है, इस XYZ रिवर का एक कैचमेंट एरिया होगा। यानी कि इसको कैचमेंट एरिया यानी संभरण क्षेत्र कहते हैं इसको हिंदी में। तो ये इस प्रकार ये नदी का ये वाटर शेड है। चलिए, और इसका एक फिगर यहाँ पर दिया हुआ है, जो बारिश के पानी से जो इस तरह की जो सलाकृतियों का निर्माण होता है, देख सकते हैं छोटी छोटी धाराएं हैं जो इसमें मिलकर एक बड़ी धारा का रूप ले रही है, जो आगे चलकर एक बड़ी नदी में मिलेंगी, और वो अंततः समुद्र में जाके गिर जाएंगी। और ये अपने साथ जो कि पहले से जो वेदर्ड मटेरियल है, जो कि केमिकल और फिजिकल वेदरिंग के द्वारा जो कि क्रस्ट का जो हिस्सा होगा, जिसको कि पहले से कमज़ोर किया जा चुका है या फिर तोड़ा जा चुका है, उसको अपने साथ लेकर वो आगे बढ़ेंगी।
तो अब चलिए, अब इस प्रकार का, और जब नदियाँ इस प्रकार बारिश का पानी गिरता है तो अपने साथ एक कुछ पैटर्न बनाती है। वो अलग अलग तरह का पैटर्न है, जिसमें कि डेंड्रिक पैटर्न है, ट्रिलिस ड्रेनेज है, रेक्टेंगुलर पैटर्न है, पैरेलल है और रेडियल ड्रेनेज है। तो रेडियल ड्रेनेज का ये फुटेज है, आप देख सकते हैं। ये एक पहाड़ या पे झील हो सकता है, मेनली ये पहाड़ ही होता है, या पहाड़ी पठार या ऊंचा भाग क्षेत्र होता है जहाँ से, और ये हाई रेनफॉल का एक रीजन होता है जहाँ से देख सकते चारों ओर अलग नदियाँ निकलती हैं। तो इसको हम अभी गूगल मैप पर भी देखेंगे। भारत में जो अमरकंटक का जो पठार है, वहाँ से वो भी एक रेडियल ड्रेनेज पैटर्न का निर्माण करता है। तो फिर है सेंट्रीपिटल ड्रेनेज और डी अरेंज ड्रेनेज। तो इसमें आप देख सकते हैं कि डेंड्रिक ड्रेनेज इस तरह का होता है। ये आप देख सकते हैं पेड़ की आकृति, जो इसकी छोटी छोटी धाराएं और जो बड़ी धाराएं मिलती है, तो यहाँ से आप देखें तो ये एक पेड़ की एक आकृति का बनाता है। फिर ये है रेक्टेंगुलर ड्रेनेज, और ये पैरेलल है, और ये ट्रिल्ड, और ये डी अरेंज्ड। तो ये इसका पैटर्न है। आप इसका एक बार देख लें, पढ़ लें। तो चलिए, अब हम लोग बात कर रहे थे कि इसका एक रेडियल जो ड्रेनेज है, रेडियल ड्रेनेज सिस्टम, जो कि अमरकंटक पर इसका निर्माण होता है। अमरकंटक के चारों ओर एक, तो चलिए अब देखते हैं यहाँ पर, ये छत्तीसगढ़, झारखंड और यूपी का जो एक के बीच का, ये छत्तीसगढ़ का क्षेत्र है, यानी कि इसका जो यूपी और झारखंड से लगता हुआ सीमा क्षेत्र ये जो एरिया है, हम यहाँ पे नीचे यहाँ बिलासपुर देख सकते हैं। ये एक रेडियल ड्रेनेज सिस्टम का निर्माण करता है, जहाँ से आप देख सकते हैं इधर एक, यदि आप मैप को और जूम करें तो आप इधर से आप देख सकते हैं रेणुकूट है यहाँ पर, जहाँ से सोन नदी निकलती है, जो आगे चलकर यहाँ पर पटना के पास ये आके सोन रिवर, आप ये देख सकते हैं इधर से उनका यहाँ से निकलती है। सोन नदी है, अब यहाँ सोन नदी निकलती है। इधर से आगे नर्मदा नदी निकलती है, जो कि आगे गुजरात के पास, गुजरात में जाके वो समुद्र में मिलती है। फिर यहाँ से और इस ओर से फिर छोटी छोटी धाराएं निकलती, जो फिर आगे चलकर ये महानदी की सहायक नदियों का निर्माण करती, महानदी में मिलती है। और और आप देख सकते हैं एक रेडियल पैटर्न का निर्माण करता है। यदि इस मैप में हो सकता है अच्छे से नहीं आ पाया तो आगे इसके लिए क्षमा चाहेंगे जो दिक्कत हो। तो अब नेक्स्ट बात करते हैं मैकेनिज्म ऑफ ह्यूमिड इरोजन। जो ह्यूमिड इरोजन है, जो कि नदियों के द्वारा किया जाता है जनरली। द प्रोसेस ऑफ रिवर एक्शन, नदियों के द्वारा। मटेरियल इन सॉल्यूशन, जो कि अब बारिश का पानी जैसे ही जमीन पर गिरता है तो अपने साथ आसपास की चीज़ों को अपने घोल कर लेके चलने लगता है, जो एक डिजॉल्व हो जाता है, लेके वो अब चलता है। एक जो सॉल्युबल्स है, सॉल्युबल मटेरियल्स होता है, जो कि डिजॉल्व होकर निकलता पानी के साथ बह जाता है, जैसे कैल्शियम वगैरह है। फिर मटेरियल्स इन सस्पेंशन, जो कि उसमें एक सस्पेंशन बना के, एक मिश्रण बना के चलता है साथ में, जैसे कि सैंड है, बालू है, सिल्ट है, छोटे टुकड़े हैं, कीचड़ है, ये सब एक साथ सस्पेंशन के रूप में आगे बढ़ते। नेक्स्ट है ट्रैक्शन लोड। दिस इंक्लूड द कोआर्सर मटेरियल्स एज सच। इसमें छोटे छोटे गिट्टी जैसे, जो बजरी जैसे पत्थर के टुकड़े होते हैं, बड़े बोल्डर्स भी होते हैं, जो कि आपस में एक रोल करते हुए बहते हैं। तो इट हैज़ बीन एस्टिमेटेड दैट फॉर एवरी स्क्वायर माइल ऑफ अर्थ surface more than 200 tons of solid materials in suspension and more than 50 tons of the material in solution are being carried off by running water। आप समझ सकते हैं कि ये एक कितना भारी इरोजन होता है पानी के द्वारा, कि ये आपको किसी एक स्क्वायर मील से सालाना 200 टन सॉलिड मटेरियल्स और 50 टन डिजॉल्व होकर उसके पानी के साथ इरोड हो जाते हैं। और यदि पानी की गति यदि दुगनी हो जाए, पानी की रफ्तार यदि दुगनी बढ़ोतरी हो जाए, तो वो इसकी क्षमता 10 गुना तक बढ़ जाती है। ये 10 गुना यहाँ पर है, कहीं कहीं ये 10 गुना, कहीं कहीं आपको 64 गुना तक देखने को मिलता है। वो डिपेंड करता है वहाँ की जो मटेरियल्स है उस पर। रिवर इरोजन एंड ट्रांसपोर्टेशन। इन रिवर्स इरोजन एंड ट्रांसपोर्टेशन को सिमुलटेनियसली कंप्राइजिंग द फॉलोइंग इंटरैक्टिंग प्रोसेस। तो देख सकते हैं कोरोजन एंड एब्रेशन। इसमें कोरोजन होता है, दिस इज द मैकेनिकल ग्राइंडिंग ऑफ रिवर ट्रैक्शन लोड अगेंस्ट द बैंक एंड बेड ऑफ रिवर्स। कोरोजन जो होता है, कोरोजन या एब्रेजन जिसको बोलते हैं, ये नदी का जो होता है, जो रिवर का जो है बैंक को, दोनों किनारों को वो काटता है, और इसके कारण और एक अलग तरह का एक आकृति का निर्माण करता है, जो नदियों की चौड़ाई बढ़ाते जाता है, ये कोरोजन के द्वारा। फिर लेटरल कोरोजन। कोरोजन में भी दो है, लेटरल कोरोजन और वर्टिकल कोरोजन।
दिस इज साइडवेज इरोजन विच वाइडन्स द वी शेप्ड वैली। ये जो है लेटरल कोरोजन की वजह से वी शेप्ड वैली का निर्माण होता है। और फिर है वर्टिकल कोरोजन, दिस इज द डाउनवर्ड एक्शन विच डीपर द रिवर चैनल। ये जो इसके कारण वर्टिकल कोरोजन से ही नदी गहरी और गहरी होती जाती है। लेकिन और ये जो इसकी चौड़ाई, ये तल पर जो इसके किनारों को काटता है, जिसके कारण नदी चौड़ी होती जाती है और एक वी शेप्ड वैली का रूप लेती है। फिर है कोरोजन और सॉल्यूशन। कोरोजन और सॉल्यूशन, दिस इज द केमिकल और सॉल्वेंट एक्शन ऑफ वाटर और ऑन सॉल्युबल और पार्शली सॉल्युबल रॉक्स इन विच द रिवर कम्स इन कॉन्टैक्ट। ये केमिकल सॉल्वेंट एक्शन और जो होता है कि नदी जैसे किसी चट्टान के संपर्क में आती है और उस चट्टान में जो सॉल्युबल मटेरियल्स है वो या फिर जो पार्शियली सॉल्युबल है वो उनके साथ एक सॉल्यूशन बनाकर उसके साथ बह जाती है। फिर है हाइड्रोलिक एक्शन, दिस इज द मैकेनिकल लूजनिंग एंड स्वीपिंग अवे द मटेरियल्स बाय द रिवर वाटर। अब यहाँ पर एक सॉरी इट इटसेल्फ, तो ये मैकेनिकल लूजनिंग एंड स्वीपिंग अवे ऑफ द मटेरियल बाय द रिवर होता है। इसमें है कि मैकेनिकल वेदरिंग होता है। इसमें जब पानी बार बार किसी जगह से बह रहा है तो पानी का जो घर्षण से उसको काट देता है और जो कटा हुआ चीज़ है उसे अपने साथ बहा कर ले जाता है, स्वीप करके ले जाता है। और some of the water splash against the river banks surges into the crack and creeks। अब तो रिवर बैंक से ऊपर होते हैं जो क्रैक्स और जो उसमें दरारें हैं और जो उसमें भरकर फिर उसको चट्टानों के तोड़ फोड़ करती है और फिर वो उसको कमज़ोर करती है और उसको एक हाइड्रोलिक एक्शन के द्वारा उसमें अलग तोड़ फोड़ होती है और उसका इरोजन होता जाता है। एट्रिशन, इसको हिंदी में सन्नी घर्षण भी बोलते हैं। एट्रिशन एक दिस इज वेयर द ट्रांसपोर्टेड मैटर, ये होता ये है कि कुछ छोटे छोटे जो पार्टिकल्स हैं जो नदी की धार के साथ जो बह रहे हैं वो आपस में टकराने लगते हैं। और आपका अक्सर छोटी नदियों में या फिर नदी का जो पहाड़ी नदी है, नदी का जो ऊपरी क्षेत्र है वहाँ पर जब आपस में जो टकराते हैं और पत्थर, आप गोल गोल पत्थर आप अक्सर देखते होंगे जो बिल्कुल कंचो या अंडे की तरह, तो इस प्रकार ये एट्रिशन के ATTRITION एट्रिशन के द्वारा इस तरह का बनता है और एक बिल्कुल सॉफ्ट, मतलब वो बिल्कुल एक राउंड शेप में आ जाते हैं आपस में ही टकरा कर। अब फिर देखते चलिए द कोर्स ऑफ रिवर। अब जब आप नदी की बात करते हैं तो नदी को एक नदी का उद्गम से लेकर उसका जो नदी में जो समुद्र में जो गिरती है या उद्गम से लेकर मुहाने तक को नदी को 3 भागों में डिवाइड किया जा सकता है, बांटा जाता है। इसमें से पहला है अपर कोस्ट, द अपर और माउंटेन कोर्स, और दूसरा है द मिडिल और प्लेन कोर्स, और तीसरा आता है लोअर और डेल्टाइक कोर्स। तो पहले हम अपर कोर्स की बात करते हैं। अपर कोर्स में तो अपर कोर्स की बात करते हैं तो चलिए अब बात करते हैं अपर नदी के अपर कोर्स की। तो नदी जब ये अपर कोर्स यानी कि एक माउंटेनस कोर्स है, पहाड़ी क्षेत्र होता है इसका। जब ये नदी यहाँ से बहती है तो नदी की धार काफ़ी तेज होती है क्योंकि ढलान भी वहाँ बहुत तेज होता है, जिसके कारण ये नदी बहुत ही स्पीड से नीचे की ओर बहती है और अपने साथ भारी मात्रा में बड़े बड़े बोल्डर्स और बजरी लेकर चलता है, जिसके कारण इरोजन काफ़ी अधिक होता है। और इसमें एक इरोजन और ये इसकी इरोजन भी बहुत तेज़ी से करता है और इनको अपने साथ लेके बहा भी जाता है। जब ये नदी एक रिवर हैज़ अ डीप एंड नैरो चैनल इन दिस स्टेट, यहाँ पर जो होता है एक नदी के पास एक काफ़ी गहरा और सकरा रास्ता होता है, एक चैनल होता है जो कि तेजी से बहता है। मोरेवर सम ऑफ द रॉक्स और विच फ्लोज, जब ये नदियाँ बहुत ही नदियाँ कभी हार्ड और सॉफ्ट के साथ निकलती है अलग अलग, तो एज अ रिजल्ट ऑफ दिस द रिवर कोर्स इज नॉट स्मूथ। ये जो है बहुत स्मूथ नहीं होता, ये ऊपर नीचे करता रहता है और ये रैपिड्स में बहता है। जैसे कि नदी आप नीचे रैपिड में देखेंगे जो हार्ड और सॉफ्ट कोर्सेस में मिलते रहते चट्टानों का। डीप एंड स्टीव साइडेड रिवर वैली से, और यहाँ पर वी शेप वैली का निर्माण होता है। बोथ इरोजन एंड ट्रांसपोर्टेशन एक्टिविटीज एट दिस, यहाँ बोथ इरोजन एंड ट्रांसपोर्टेशन आर एक्टिव एट दिस। यहाँ पर जो है इरोजन भी भारी मात्रा में अपर्दन और संवहन नदी द्वारा वहन भी कर लिया जाता है। नदी काटती भी है और यहाँ डिपॉजिट नहीं करती और इसको अपने साथ लेकर काफ़ी तेजी से दूर तक चली जाती है। जब
जब कभी कभी ये नदी जब किसी हार्ड रॉक के रीजन से होकर गुजरती है और ये नदी किनारों पर वो किनारों पर इसका कटाव नहीं कर पाती, तो इसलिए वो जब अपने किनारों पर कटाव नहीं कर पाती, किनारों को ज़्यादा नहीं कर पाती, तो सीधा वो अधिक से अधिक वर्टिकल इरोजन करने लगती है और वहाँ पर गॉर्ज का निर्माण करती है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं ब्रह्मपुत्र और सिंधु घाटी, सिंधु और ब्रह्मपुत्र अपने उद्गम के आसपास जो उसका जो माउंटेनस कोर्स है वहाँ पर वो एक क्या कहते हैं एक गॉर्ज का निर्माण करती है। अगेन जब नदी एक ड्राई डेजर्ट से होकर गुजरती है तो यहाँ पर भी वो दोनों ओर कटाव कम हो जाता है और ये बिल्कुल सीधे जमीन की ओर नीचे की ओर कटाव करने लगती है। वी शेप की जगह पर ये आई शेप में कटाव करने लगती है और इस ऐसे क्षेत्रों में कैनियन का निर्माण करती है। जैसे आप यूएसए का ग्रैंड कैनियन देख सकते हैं जो कि कोलोराडो रिवर द्वारा कोलोराडो प्लेट्यू पर बनाया जाता है। चलिए उसके बारे में भी हम देखेंगे। जैसे आप ये देख सकते हैं रैपिड जो माउंटेनस कोर्स है, आप ये सॉफ्ट रॉक है और ये हार्ड रॉक है। जैसे ये सॉफ्ट रॉक है इस पर कटाव तेज होता है, जबकि यहाँ पर कटाव इस क्षेत्र में कटाव कम है। तो यहाँ पर ऐसे रैपिड्स या फिर वाटरफॉल्स बनने की संभावना होती है। फिर आप देख सकते हैं यहाँ पर ये वी शेप वैलीज है, जो वी आकार की घाटी होती है जो अपने साथ एक कटाव के साथ पानी लेके बाहर आ रही है, बाहर से जो मटेरियल है उसको यहाँ पर डिपॉजिट करती है। बाद में ये एलुवियल फैन का निर्माण करती है और फिर वो धीरे धीरे पिडमॉन्ट और फिर अलग तरह के मैदानों में बदलती है। और ये आपका जो वाटरफॉल है आप देख सकते हैं किस कंडीशन में, ये हार्ड सेल है और ये सैंड ये आपका हार्ड सेल है और ये सॉफ्ट है। तो जब सॉफ्ट सेल जो है कट जाता है और जब हार्ड सेल बच जाता है तो उसके ऊपर से आप देख सकते हैं एक वाटरफॉल का भी निर्माण होता है। रैपिड्स ही आगे चलकर वाटरफॉल का निर्माण करते हैं। फिर ये कैनियन आप देख सकते हैं यहाँ पर ये एक बहुत ही गहरी खाई का रूप लेती है। ये कई किलोमीटर कई हज़ारों मीटर तक गहरी हो सकती है ये। तो द ग्रैंड कैनियन ऑफ द रिवर कोलोराडो यूएसए इज द बेस्ट एग्जांपल। जैसे कैनियन के बारे में भी बता चुके थे। ऑन द अदर हैंड व्हेन द रिवर फ्लोज द सॉफ्ट रॉक इन द हेवी रेनफॉल एरियाज इरोजन टेक प्लेस टुवर्ड्स द हेड ऑफ द रिवर एडिशन द वर्टिकल लैटरल इरोजन। वहाँ दोनों तरह का वर्टिकल और लैटरल दोनों तरह का इरोजन होता है। और जहाँ पर आप देख सकते हैं नदी जब जब रिवर फ्लोज तो सॉफ्ट रॉक और हेवी रेनफॉल का जो रीजन है वहां पर जाएंगे तो वहां पर दोनों तरह से आपका इरोजन देखने को मिलेगा। एज अ रिजल्ट द सोर्स ऑफ रिवर्स रिट्रेट्स दिस टाइप ऑफ इरोजन रिवर इज कॉल्ड हेडवार्ड इरोजन। द सोर्स ऑफ सतलज एंड कोसी हैव retreated towards the Tibetan side and of Kaveri towards the west in the western घाट्स। तो आप इसको देख सकते हैं, आप इसका बारिश नदी का धार कैसे बदल देती है। जब देख सकते आप वेस्टर्न घाट में देखें, वेस्टर्न घाट से निकलती हुई कावेरी पूरब की ओर चली जाती है, वहाँ लंबे दूरी तक जाती है क्योंकि इस क्षेत्र जो है ये हार्ड रॉक्स की वजह से हेडवार्ड रिवर इसको बोलते हैं। द अनदर टू इंपॉर्टेंट फॉर्मेशन ऑफ अपर कोर्स रिवर इज रैपिड एंड वाटरफॉल्स। Waterfalls which with high speed over hard rock surface is called rapids, and when water falls vertically downward is called wateria. The Jog or the Garsopa Falls is Kaveri. Dhumadhar Falls near Jabalpur, Indravati Falls in Bastar and Madhya Pradesh, Hundru Falls of Ranchi, Bidan and Bishop Falls of Shillong are some famous falls of इंडिया। इनको आप एक बार मैप पर देख लें। जैसे कावेरी का जो धुआंधार है, गरसोप्पा या जोग फॉल है कावेरी का, धुआंधार फॉल है जबलपुर के पास, इंद्रावती बस्तर और मध्य प्रदेश, हुंड्रू बस्तर ऑफ मध्य प्रदेश नहीं, अब ये सॉरी इसको हम एक बस्तर छत्तीसगढ़ है, इसको मैंने बस्तर ऑफ छत्तीसगढ़, और हुंड्रू फॉल्स रांची का है, और विदन बिशप फॉल्स जो है शिलोंग के आसपास है। इसको आप एक बार मैप पर अच्छे से देख लें। तो अब चलिए अब आगे अब मिडिल कोर्स की बात करेंगे। मिडिल कोर्स की बात करने से पहले एक नदी के बारे में, एक नदी की एक घटना होती है जिसको कि नदी अपहरण या फिर बोलते हैं, जब यहाँ पर रिवर पायरेट्स बोलते हैं, रिवर पायरेट। तो इसके बारे में एक थोड़ा सा इसको डिस्कस करना जरूरी है।
तो चलिए बात करते हैं रिवर पायरेट्स की। चलिए एक नदी है, इसमें एक छोटी छोटी अलग अलग धाराएं मिल रही है, और दूसरी एक ऐसी धारा है, एक ऐसी नदी है जिसमें भी अलग अलग धाराएं मिल रही है। लेकिन किसी कारण से इसका जो कटाव है, ये कटाव करती जाती है और ये इधर बढ़ती जाती है। ये कटाव के द्वारा धीरे धीरे इधर बढ़ती है, बढ़ते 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 ये धीरे इसको यहाँ तक कटाव कर लेती है। तो ये जो नदी, ये जो है हमारा, अब इसको हम एक्स मान लें, तो एक्स जो है ये धारा इसको कटाव कर लेती है। तो यहाँ पर से जो इसका उद्गम है, यहीं पर इसका कटाव हो जाता है। तो यहाँ से जो बारिश का जो पानी इसमें आ रहा था इस नदी का, वो इसमें आ जाता है। और इस प्रकार कह सकते हैं कि ये जो ए रिवर है, ए रिवर ने एक्स रिवर का मतलब अपहरण कर लिया। ये एक पायरेट रिवर होगी, जिसके ऐसे कि हम लोग अक्सर बातचीत में गंगा यमुना सरस्वती की बात सुनते हैं। ऐसा कभी कभी कहा जाता है कि सरस्वती का भी ऐसा ही कुछ हुआ है, जैसे यमुना में ये मिल गई है इस तरह का। सरस्वती का सारा पानी यमुना में आ गया और सरस्वती विलुप्त हो गई। तो चलिए अब फिर आगे देखते हैं। तो अब बात करते हैं मिडिल कोर्स की। मिडिल कोर्स एज अ रिवर, एक जैसे कि नदी हिली या पहाड़ी क्षेत्र से जैसे जमीन समतल की ओर आती है, तो जब मिडिल कोर्स, वहाँ से मिडिल कोर्स स्टार्ट होता है, तो इसका स्लोप जो है वो कम हो जाता है। और ये नदी जो है, नदी का जो रफ्तार है पानी का, वो कम होने लगता है। और इसका ट्रांसपोर्टेशन क्षमता जो होती है, जो कि अपने साथ जो गादों को लेकर चलने की जो क्षमता होती है, वो भी कम होने लगता है। लेकिन आसपास की जो और भी छोटी छोटी जो इस तरह की धाराएं, उसमें छोटी छोटी जो इसकी सहायक नदियां उसमें मिलती हैं, और इस नदी का वॉल्यूम बढ़ता जाता है। ऐसे में ये लो स्पीड से आगे बढ़ती है और बहुत ज़्यादा इरोड नहीं करती और ना ही बहुत ज़्यादा ट्रांसपोर्ट कर पाती। तो ऐसे में ये बैंक नदी इसके किनारे काफ़ी चौड़े होते जाते हैं और एक नीचे की ओर बढ़ता, और ये एक प्लेन में बहने लगती है। तो अपने दोनों ओर ये जो अपने साथ गाद लेकर चलती है, उसे दोनों ओर इसको बिछाने लगती है, और ये एक फ्लड प्लेन का निर्माण करती है। द स्पीड ऑफ द करंट ऑल्सो डिक्रीज, इसके धारा का जो स्पीड है बता चुके हैं कि पहले वो भी घटने लगती है। इट ऑलरेडी इरोड द ट्रांसपोर्ट ऑफ दिस स्टेज, द एडिशनल सेडिमेंट कैरीड बाय रिवर ड्यूरिंग द फ्लड्स डिपॉजिटेड इन दिस पार्ट। अब इस पार्ट में क्या, जो अपने फ्लड्स के साथ जो लेके आते इसको डिपॉजिट कर देती है। The channel is sometime blocked. The river changes its course very often. अब होता ये है, अपने साथ जो गाद लेकर जमा करती है, तो वो नदी के सामने कभी कभार नदी के मार्ग को अवरुद्ध करती है। और इस प्रकार वो एक सच वाइडनिंग चैनल इज नॉट एक लंबे एक चैनल का एक अलग से नदी मार्ग का निर्माण करती है, जिसे कभी कभार से मिएंडर कहते हैं। और ये यहाँ इन क्षेत्रों में ये हेडवार्ड इरोजन करती है। आप देख सकते हैं ये एक नदी इधर से आ रही है, चारों ओर से सहायक नदियां मिल रही हैं, और ये दोनों ओर इसका हेडवार्ड इरोजन होने लगता है इसका। और आप ये देख सकते हैं, ये नदी है, नदी यहाँ से इस ओर बह रही है, और आप धीरे धीरे यहाँ पर ये इसके जो अवसाद है, यहाँ पे गाद जमा होता जा रहा है, और ये अपना रास्ता बदल रही है, बदलते बदलते फिर से एक इस तरह का एक आकृति का निर्माण करती है। आप गंगा में भी देखें, इलाहाबाद के आसपास ये काफ़ी मेंडर्स बनाती है, गूगल मैप पर आप इसको देख सकते हैं। और फिर बाद में जब ये दोनों, इसका जो मुंह रास्ता है जो बंद हो जाता है या फिर सकरा हो जाता है, तो बाढ़ के दिनों में नदी फिर से अपने पुराने मार्ग पर सीधी हो जाती है, और ये इस प्रकार का एक संरचना का निर्माण करती है, जिसे ऑक्सबो लेक कहते हैं, ऑक्सबो लेक या गोखुर झील। तो चलिए, द लोअर पार्ट ऑफ, जैसे इसका धनसिरी, असम में धनसिरी जो है कि बहुत ज़्यादा मिएंडर करती है, और ये गोखुर झील का भी निर्माण करती है, ऑक्सबो लेक भी बनाती है इसके साथ। तो इसके हम इसको बता चुके। देखो, एट द फुट ऑफ माउंटेन्स द मटेरियल्स कैरिड बाय द रिवर, जिसके बारे में सारा चीज जिक्र हो चुका है। अब चलिए, अब नेक्स्ट हम देखते हैं द लोअर कोर्स। तो जो मिडिल कोर्स में क्या क्या बनाया नदियों ने। मिडिल कोर्स की जो नदियाँ जो है अपने मध्य क्षेत्र में एक हेडवार्ड इरोजन करती है, मिएंडरिंग करती है, हेडवार्ड इरोजन करती है, और एक मैदान का निर्माण करती है जो कि एलुवियल प्लेन का, और ऑक्सबो लेक जो सबसे ज़्यादा ये ऑक्सबो लेक का निर्माण करती है। तो अब चलिए, अब देखते हैं इसका नदी का जो है लोअर कोर्स देखते हैं। ओके, तब तक आइए देखते हैं नदी का लोअर। तो चलिए, अब बात करते हैं हम तीसरा लोअर कोर्स है, नदी का जो लोअर कोर्स है। ये जो पार्ट है वो ये नदी का आखिरी पार्ट है, समुद्र में मिलने से पहले, समुद्र में गिरने से पहले। तो इस पार्ट में जो होता है, नदी का जो स्लोप है वो
और अब उस नदी का तल का जो ढाल है वो बहुत कम रह जाता है, लगभग ना के बराबर। यहाँ पानी जो है लगभग रुक सी जाती है। तो यहाँ पर नदी का एक ही मात्र एक्टिविटी होता है, एक ही काम रह जाता है, वो डिपॉजिट करना। जो उनके पास जो उनका जो अवसाद जो अपने साथ गाद लेकर आया उसको जमा कर देना अपने नदी किनारों पर या फिर बीचों बीच। तो इस प्रकार जो नदी है और वो जैसे डिपोजिशन करने लगती है तो नदी का चैनल जो है, नदी की जो धारा है वो अवरुद्ध होने लगती है और वो छोटी छोटी धाराओं वितरिकाओं में बंटने लगती है, जिसे शाखा नदी कहा जाता है। जैसे आप गंगा को देखें तो जैसे ही गंगा बंगाल में आती है तो वो दो भागों में पहले बंट जाती है, हुगली और पद्मा। तो आप ऐसे देख सकते हैं एक नदी है यहाँ पर अपने अवसाद को जमा कर रही है और देख सकते हैं आप छोटी छोटी धाराओं में बट रही है और यहाँ पर एक छोटे छोटे द्वीपों का भी निर्माण कर रही है। These branch channels are known as the distributaries। यहाँ मतलब इसको डिस्ट्रीब्यूटरी बोलते हैं। अभी पहले आप क्या सहायक नदियों को ट्रिब्यूटरीज और ये है डिस्ट्रीब्यूटरीज। द रिवर इज सेड टू बी द ब्राइडेड एज द रिवर मीट्स द सी द करंट इज ऑलमोस्ट हॉल्टेड। जैसे नदी में मिलती है तो वो लगभग अवरुद्ध हो जाती है, नदी की धारा बिल्कुल रुक जाती है। तो ऐसे में जो सिल्ट जो नदी के द्वारा पानी के द्वारा जो कैरी किया गया था वो अपने माउथ के जो नदी के मुहाने पर, जैसे जहाँ पर नदी मिलती है समुद्र से उसको मुहाना बोलते हैं, माउथ ऑफ रिवर बोलते हैं। और माउथ के पास जो है वो डिपॉजिट करने लगती है और वो सिल्ट एक ट्रायंगुलर शेप में एक आइलैंड की तरह डेवलप होने लगता है और इसको ट्रायंगुलर शेप के कारण इसको डेल्टा कहा जाता है। डेल्टा एक ट्रायंगुलर है, वो एक साइन है डेल्टा। व्हेन द टाइडल वेव्स ऐसे जब ये यदि बार बार लहरें इसको काटती रहे तो फिर इस क्षेत्र में वो डेल्टा का निर्माण नहीं होता। जब इसलिए आप देखेंगे कि भारत का जो पूर्वी क्षेत्र में डेल्टा, पूर्वी क्षेत्र में आने वाली नदियाँ डेल्टा बनाती हैं और जबकि पश्चिमी ओर यानी अरब सागर में बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियाँ डेल्टा बनाती हैं और जबकि पश्चिमी में अरब सागर में गिरने वाली नदियाँ डेल्टा नहीं बनाती। इसमें एक कारण ये भी है और भी कारण है, जो कि पश्चिम की जो अरब सागर में जो नदियाँ जाती हैं वो अपने साथ बहुत ज़्यादा अवसाद भी लेकर नहीं जाती, क्योंकि वो नदी काफ़ी हार्ड, जैसे नर्मदा को देखें, नर्मदा है, ताप्ती है, ये दो बड़ी नदियां हैं। और दक्षिण की जो पेरियार वगैरह जो नदियां वो इनकी अपेक्षा जो उत्तरी जो पूर्व की ओर जो नदियां मिलती हैं बंगाल की खाड़ी में, उनकी अपेक्षा कम दूरी तक मैदानों में बहुत कम जाती है और मैदानों सबसे ज़्यादा कटाव ये लोग जो है मैदानों में होता है। और जो पठारी क्षेत्र की जो ज़मीन है वो काफ़ी सॉलिड होने की वजह से वहाँ पर इरोजन कम होता है और इसलिए भी एक होता है। और दूसरे बार वहाँ पर लहरों की जो गति है काफ़ी तेज होती है पूरब की अपेक्षा पश्चिम में। तो आप ये देख सकते हैं टीचर, ये नाइल नदी का डेल्टा है जो मेडिटेरियन सी में जब नाइल नदी मिलती है और इस तरह का एक डेल्टा का निर्माण करती है। तो जैसे देख सकते हैं माजुली एक रिवर आइलैंड है जो कि अब हमारे ब्रह्मपुत्र नदी पर है। माजुली आइलैंड दुनिया का सबसे बड़ा नदी आइलैंड है, जो कि माजुली एक डिस्ट्रिक्ट भी है। और गंगा में का डेल्टा जो कि सुंदरबन डेल्टा है गंगा का। द डेल्टा ऑफ नाइल, मिसिसिपी, वोल्गा, पो, यांगजीकियांग और ये सारी नदियाँ बहुत विश्व प्रसिद्ध डेल्टाज हैं। आप इसको एक बार मैप पर जरूर देखें, नहीं तो फिर अंत में जब हो जाएगा तो सारे डेल्टाज को हम मैप पर एक बार प्रैक्टिस करेंगे। फिर चलिए अब देखते हैं रिवर रिजुविनाइजेशन, यह तो नदी का पुनर्युवन। अब नदी जैसे एक काटते नदी, जैसे आप नदी जब चलती है तो नदी बहते बहते एक कटाव करती जाती है। कटाव के साथ जब कटाव की एक सीमा होती है उसके बाद जब वो उसका जो नदी का तल है समुद्र तल के बराबर तक पहुंच जाता है तो वो कटाव बंद कर देता है। और ऐसे में नदी को एक प्रौढ़ नदी कहा जाता है, यानी कि वो वृद्ध हो गया, बूढ़ा हो चुका होता है। तो लेकिन वहीं पर जब किसी कारण से इसका जो ये क्षेत्र है या ये क्षेत्र या फिर यहाँ से जो उद्गम का क्षेत्र ओरिजिन है नदी का, ये किसी कारण से टेक्टोनिक मूवमेंट या फिर अन्य किसी कारण से यदि इसमें एक उत्थान हो जाए, ये ऊपर उठ जाए, तो इस स्थिति को नदी का पुनर्युवन कहा जाता है। ये अब जैसे यहाँ पर देख रहे हैं, इसको दिया गया है, इसको आप पिक्चर को समझें अच्छे से और यहाँ पर पढ़ें इसका। तो यही क्रिया है जो कि नदी का जो उद्गम और जो उसका जो फ्लो क्षेत्र, जो उसका संवरण क्षेत्र है, फ्लो एरिया, जो उसका कैचमेंट एरिया है, वहाँ पर यदि वो उत्थान हो जाता है, वो अपलिफ्टमेंट हो जाए, तो ऐसी स्थिति को नदी का पुनर्युवन कहा जाता है। तो ठीक है, ये अब आगे तक आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट में हम लोग देखेंगे रिवर लैंडफॉर्म्स मेड बाय ग्लेशियर्स या फिर ग्लेशिएटेड लैंडफॉर्म्स के बारे में इसमें देखें। तब तक के लिए थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। ऑल द बेस्ट।